अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपनी यूट्यूब की वीडियो के लिए फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में, नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट। तो सिंपल सी बात है, इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है वीडियो डेर। ये आपको प्ले स्टोर में बिल्कुल आसानी से मिल जाएगा। इसको आप डाउनलोड और इंस्टॉल कीजिए। मैंने पहले ही डाउनलोड और इंस्टॉल करके रखा है ताकि वीडियो लंबी ना हो जाए। अगर प्ले स्टोर पर सर्च करने के बाद ये एप्लीकेशन आपको नहीं मिलता तो कोई भी ब्राउज़र आप ओपन कीजिए, जैसा कि गूगल क्रोम है, इस पर आप सर्च कीजिए वीडियो डेर। और सर्च करने के बाद पहले ही पेज पर आप क्लिक कीजिए और यहाँ से आप इस तरीके से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसके लिए आप यूट्यूब की एप्लीकेशन पे जाइए और हमारे यूट्यूब चैनल को सर्च कीजिए। इसमें ऑलरेडी एक वीडियो मौजूद है जिसमें 63 फनी साउंड इफेक्ट है, 63 फनी साउंड इफेक्ट है, वो भी बिल्कुल फ्री, नो कॉपीराइट। इस वीडियो पे जब आ जाएंगे आप तो इस 3 डॉट वाले निशान पे क्लिक कीजिए और यहाँ से आप शेयर के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। शेयर के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद कॉपी लिंक पे क्लिक कीजिए। जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने नीचे आ जाएगा वीडियो डेर ऑप्शन का। अगर आपके मोबाइल में डायरेक्ट ये ऑप्शन शो नहीं होता, यानी यूट्यूब के एप्लीकेशन पे ये नज़र नहीं आता, तो आप इसको छोड़ के वीडियो डेर के एप्लीकेशन पे जाइए और सर्च बार में वही लिंक जो आपने यहाँ से कॉपी की है उसको पेस्ट कीजिए। पेस्ट करने के बाद आप इसको सर्च कीजिए। सर्च करने के बाद यहाँ से आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो आप यहाँ से MP3 को सिलेक्ट कीजिए ऑडियो और वो डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद आप किसी भी वीडियो में ये यूज़ कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में, नो कॉपीराइट। इसमें कॉपीराइट स्ट्राइक बिल्कुल नहीं आता। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तब तक के लिए गुड बाय।